आइए सज्जनों, जो हमारा पावन महा सावन चल रहा है, तो आइए हमारे भाइयों की विशेष मांग के ऊपर ये मल्हार जो हमारे पास आई है, सतीश यादव नीवलपुर पटियाली कासगंज की तरफ से, जो इस मल्हार के लेखक हैं, जो हमारे पास में भिजवा रहे हैं और आप लोग सुन रहे हैं। आपके जाने पहचाने रविंद्र शास्त्री की आवाज में परम पूज्य गुरुदेव स्वर सम्राट ब्रजेश कुमार शास्त्री जी के परम आशीर्वाद से आइए ये मल्हार आपके समझ तो गौर करते हैं। ए जी करिया मोहन जो राधा और कृष्ण का वर्णन है, आइए गौर करते हैं। गोरी मेरी राधिका कहती हैं गोपियां,
हंस मोहन संग